हाय गाइस, आपका फिर से एक बार मेरे चैनल में स्वागत है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रहा हूं। काफ़ी दिनों से मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन अब से आपको हफ्ते में 10 दिन में एक आध वीडियो तो मिल ही जाएगी। तो जो हमने लास्ट में छोड़ी थी, लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि आपको इन स्पीकर का साउंड टेस्ट दूंगा, तो आज उसकी साउंड टेस्ट करने जा रहे हैं। वही अपना यूनिवर्सल एम्पलीफायर है और इसमें मैंने कुछ मॉडिफिकेशन की है, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। आज मैं इसकी साउंड टेस्ट कराता हूँ आपको। ये 2 टावर पे यही वही टावर है जिस पे साउंड टेस्ट आज करने जा रहे हैं। इनकी मैं आपको वाटेज बता देता हूँ। हर एक कॉलम में 10 इंच का वूफर 100 वाट का, 2 वूफर है एक में 200 वाट एक टावर, 200 वाट एक टावर, 400 वाट का लोड आज हम डालेंगे अपने यूनिवर्सल एम्पलीफायर पे। और देखिए 400 वाट का लोड कितने आराम से चलाता है और कितने मस्त तरीके से चलाता है। तो चलिए आज वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपने एम्पलीफायर को ऑन कर लेते हैं। Bluetooth mode. फैन की आवाज़ सुन सकते हैं। हाई स्पीड फैन लगाया है। तो ये अपना ब्लूटूथ आ गया 3.0। पेयर हो रहा है। पेयर हो गया। तो चलिए नॉन कॉपीराइट मोबाइल से आवाज़ फुल है। अब यहाँ देखिए, बेस 100% है, ट्रैवल 100 है और वॉल्यूम 10 से 20% है। ओनली 20% आवाज़ है। चलिए हम थोड़ी आवाज़ इंक्रीज करते हैं।
चलिए कुछ और सॉन्ग में साउंड टेस्ट करते हैं। सॉरी भाई, कॉल आ गया था। चलिए हम फिर से सॉन्ग स्टार्ट कर लेते हैं। Only 30% आवाज़ सुन सकते लाउड करके। क्वालिटी कैसी है, इतना लाउड है कि मैं इसको 30-40% से आवाज़ घर में ज़्यादा तेज़ नहीं चला सकता हूँ, इतनी लाउड आवाज़ है। और हीटिंग इशू बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल हीट नहीं है एम्पलीफायर। तो गाइस कैसे लगी आपको साउंड टेस्ट, उम्मीद करता हूँ कि अच्छी लगी होगी। और गाइस लेट वीडियो डालने के लिए सॉरी, अब से आपको वीडियो मिलती रहेगी, तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ज़रूर। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।